नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम एक नया नुस्खा लाए हैं जिसको बहुत उधरस खांसी है। उसके लिए प्याज और शहद का रस जो इसमें हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है, जैसी भी खांसी हो उधरस हो सब मिटा देगा। ये भी मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ। इसमें ये शहद डाला है, ये ऑनियन के पल्प है जिसका इसमें मिक्सचर किया था, ये गार्लिक का है और ये पानी है। चलो तो हम ट्राई करते हैं। ये जो है अच्छा था, पर ये कैसी भी पुरानी खांसी हो, जितनी भी पुरानी खांसी हो वो मिटा देता है कम्प्लीटली।